हेलो एंड वेलकम दोस्तों, दिस इज महेश, यू वाचिंग ज्ञान सीरीज। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मदरबोर्ड्स के बारे में। मैंने एक पिछला वीडियो और बनाया है जिसके बारे में मैंने बताया है आप एक प्रोसेसर कैसे खरीद सकते हैं। अगर आप एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो एक बेस्ट वाइज जो है आपके लिए प्रोसेसर कौन सा सही रहेगा आपके बजट के अनुसार। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप कैसे एक अच्छा मदरबोर्ड आपके पीसी के लिए आप चुन सकते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, पीसी बिल्ड करने की सीरीज में जो है आपके लिए सबसे पहले प्रोसेसर चूज करना होता है। अगर आपने एक प्रोसेसर अच्छा सिलेक्ट कर लिया तो उस हिसाब से आपके लिए जो है मदरबोर्ड जो है चुनना है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आपने अगर अभी तक जो है प्रोसेसर चॉइस नहीं किया है तो आप पहले प्रोसेसर डिसाइड कर लीजिए आपके लिए कौन सा चाहिए। तो आप पहले प्रोसेसर देख लीजिए, उसके बाद हम मदरबोर्ड के बारे में बात करेंगे। दोस्तों मदरबोर्ड में क्या होता है, आप हमें डिफरेंट टाइप के मार्केट में मदरबोर्ड मिल जाते हैं। और जो मदरबोर्ड जनरली जो मदरबोर्ड होते हैं उनका 3 साइज होता है, ATX मदरबोर्ड, माइक्रो ATX और मिनी ITX मदरबोर्ड। तो जो मिनी ITX मदरबोर्ड होता है वो सबसे छोटा मदरबोर्ड होता है, काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है और उसमें फ्यूचर अपग्रेडेशन काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं। अगर आप उसे फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हैं तो जो उसमें ऑप्शंस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं। उसके बाद आता है माइक्रो ATX, जो आजकल आपने देखे होंगे लंबे लंबे जो लंबा टाइप का पतला सा कॉम्पैक्ट जो CPU हम बनाते हैं उस टाइप में जो है माइक्रो ATX जो है और मिनी ITX मदरबोर्ड्स यूज होते हैं। इसके बाद आता है ATX मदरबोर्ड में क्या होता है कि ऐसा मदरबोर्ड होता है जो काफ़ी बड़ा होता है और एक गेमिंग PC में जो है ज़्यादा यूज़ करते हैं हम इसके लिए। तो इनमें अलग अलग डिफरेंस हैं। डिफरेंस क्या है, इनमें जो है फ्यूचर अपग्रेडेशन के हिसाब से बनाए हुए हैं और इनका कुछ काम भी है। जैसे मिनी ITX अगर आप मदरबोर्ड लेते हैं या माइक्रो ATX मदरबोर्ड लेते हैं, ये जो है माइक्रो ATX जो मदरबोर्ड है एक स्टैंडर्ड साइज है और जो मिनी ITX साइज है वो थोड़ा कॉम्पैक्ट टाइप का होता है, क्योंकि इसमें फ्यूचर अपग्रेडेशन काफ़ी ज़्यादा जो है नहीं हो पाती हैं उतने ठीक तरीके से। और जो ATX मदरबोर्ड होता है वो नॉर्मल मदरबोर्ड होता है, जो एक हम जो है PC जो गेमिंग PC होते हैं हम उनमें यूज करते हैं। नेक्स्ट मतलब थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल का होता है ये। तो आप प्रोसेसर जो चूज़ करना है, तो आप जब भी मदरबोर्ड खरीदना चाहते हैं तो आप ऐसा करिए, अगर आपके पास इंटेल का जो है मदर प्रोसेसर है तो आप जो है मदरबोर्ड जब खरीदने जाएंगे तो आप इंटेल की जो है वेबसाइट पे चले जाइए और उसके हिसाब से आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं कौन से प्रोसेसर के साथ आप कौन कौन से जो है मदरबोर्ड ले सकते हैं। उनमें सारी लिस्ट होती है उनकी वेबसाइट पे। अगर आपको वहाँ से जो है चूज़ करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप एक तरीका और भी है, बहुत अच्छा तरीका माना जाता है। आप क्या कर सकते हैं, अमेजोन या फ्लिपकार्ट ई-कॉमर्स वेबसाइट पे जाइए और उसके बाद आपके लिए वहाँ पे आपने जो भी प्रोसेसर खरीदा है तो आप वहाँ पे उसका नाम डाल दीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मेरे पास i3 8th जनरेशन का जो है प्रोसेसर है, तो मैं वहाँ पे लिख दूंगा i3 8th जनरेशन। वहाँ पे आप जो भी प्रोसेसर है वो मैं सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूँगा ना तो मुझे एक वहाँ पे आ जाएगा जो है एक कुछ रिकमेंडेशन की लिस्ट आ जाती है कि आप इसके साथ ये जो है मदरबोर्ड यूज कर सकते हैं। तो वहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिए और जब आप सिलेक्ट कर रहे हैं तब आपको कुछ बातों का जो है ध्यान रखना है। आपको ध्यान किन बातों का रखना है वो आपके लिए मैं बता देता हूँ। सबसे पहले जो है मैंने अपनी लिस्ट में रखा है वो है आपके लिए माइक्रो USB या C टाइप पोर्ट, ये होना चाहिए किसी भी मदरबोर्ड में। जो है आजकल के पुराने जो मदरबोर्ड आते थे उनमें जो है USB वाले जो है पोर्ट आते थे, लेकिन अब जो माइक्रो USB C टाइप पोर्ट वगैरह वाले भी हमें मदरबोर्ड देखने के लिए मार्केट में मिल जाते हैं। और आपके लिए ये देखना है, इसके बाद आपके लिए देखना है उसमें 3.0 जो है लेटेस्ट वो है पोर्ट है। 4.0 भी आने लगा है वैसे आजकल किसी मदरबोर्ड में, लेकिन वो थोड़े हाई वो होते हैं प्राइस के। तो आप कम से कम 3.0 आपके उसमें कम से कम 2 पोर्ट तो होना ही चाहिए। इसके बाद आप ये ध्यान रखिए आप उसमें हार्ड डिस्क कितनी लगा सकते हैं। आप उसमें हार्ड डिस्क जैसे अगर फ्यूचर में कभी बढ़ाना चाहें तो आप जो है कितनी बढ़ा सकते हैं, आपको जो है कैपेसिटी उसकी भी जो है ध्यान में रखना है। इसके बाद जो आता है रैम स्लॉट कहते हैं, जनरली मदरबोर्ड में 2 रैम स्लॉट्स आते हैं, हम 2 स्टिक इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे अगर आपका मदरबोर्ड 16 GB की रैम सपोर्ट करता है तो आप उसमें 8 GB की 2 स्टिक यूज कर सकते हैं। और आपका जो जैसे क्या होता है नॉर्मल अगर आप मदरबोर्ड लेते हैं उसमें अभी जो फिलहाल में मैं बता रहा हूँ करंट टाइम में, अभी ये वीडियो में 2019 में बना रहा हूँ जनवरी में,
तो यहाँ पे हमारे लिए जो है कम से कम 16 GB रैम सपोर्ट होने वाला जो है मदरबोर्ड हमें लेना चाहिए। और उसमें कम से कम 8 GB रैम आप डलवा सकते हैं अगर आप 20 से 25 हज़ार रुपये तक का। अगर आप 25 हज़ार से ऊपर का जो है या आप i3 8th जनरेशन से ऊपर वाला कोई भी प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं तो आपके लिए कम से कम 8 GB रैम आपको लगाना चाहिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आपको उस तरीके से जो है कम से कम अभी 16 GB रैम वाला आपके लिए मदरबोर्ड जो है ख़रीदना चाहिए, कम से कम उतना सपोर्ट होना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं उसमें SSD के लिए क्या है रिक्वायरमेंट है, उसके बाद आपका चिप उसका देख सकते हैं उसमें कौन सा चिप होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए देखना है। और आपके लिए ये भी डिसाइड करना है साइज में क्या होता है कि इनके सब अलग अलग यूज़ होते हैं, जैसे मैंने आपके लिए बता ही दिया था। अगर आपको एक कॉम्पैक्ट PC चाहिए और आप फ्यूचर में जो है अपग्रेड करना नहीं चाहते हैं, आप सोच रहे हैं कि भाई मैं लॉन्ग टाइम तक जो है मुझे अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल अगर आपका काम है तो आप मिनी ITX या माइक्रो ATX ले सकते हैं। और आप कोई गेमिंग PC बिल्ड कर रहे हैं तो आपके लिए ATX मदरबोर्ड वगैरह जो है लेना चाहिए। और इसमें आप देख सकते हैं आपके लिए इंटीग्रेटेड जो है ग्राफिक्स कार्ड वगैरह होता है, ये भी चीज़ें होना चाहिए। उसमें जो है आपके लिए ग्राफिक्स कार्ड लगाने के लिए भी जो स्लॉट वगैरह होना चाहिए, PCI पोर्ट वगैरह आपके लिए जो है कितने हैं उसमें, ये सारी चीज़ें आपको पोर्ट्स वगैरह के बारे में छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं, माउस कीबोर्ड, ये सारी चीज़ें। माउस कीबोर्ड तो आप आसानी से लगा सकते हैं, इनमें USB वाले आने लगे हैं आजकल मदरबोर्ड्स में, तो आप इस टाइप से जो है चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका मदरबोर्ड खरीदने के लिए आप चाहते हैं और आपके लिए कुछ चीज़ें अभी भी डाउट्स में हैं तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।